लेकिन ये अब भी भूखा है। ये समंदर से वापस मुड़कर दूसरी तरफ चल पड़ा, से दूर जंगल की तरफ। कौन जाने वहां इसे क्या मिल जाए। ये है भेड़िए, झुंड में शिकार करने वाले। आम तौर पर भेड़ियों और पोलर बेयर्स का आमना सामना नहीं होता, लेकिन अब इनकी मुठभेड़ बढ़ने लगी है। अकेला भेड़िया किसी भालू का सामना नहीं कर सकता। किसका पलड़ा भारी है? क्या तुम शिकार हो या जानलेवा खतरा? मूर्छे पर टिके रहकर इस निडर भालू ने आज जीत हासिल कर ली।